मैसी 5245। शाम का टाइम है किसान भाइयों। ये ट्रैक्टर बिका हुआ है, पहले इसकी परफॉर्मेंस देख ले आप, कितना गहरा बांध बना रहा देखो। इंजन गेयर बक्से से बिल्कुल बढ़िया। गांव अलीपुर कला, जिला मुजफ्फरनगर। कोई धुआं नहीं, कुछ नहीं, सुपर फ्रेश इंजन। लेने वाले भाई संपर्क करें। बढ़िया परफॉर्मेंस, किसान भाई आवे संपर्क करें। फोन नंबर भी दे दिया जाएगा आपको। मैसी 5245। ये ट्रैक्टर बिक्री का है। अभी हम किसान भाई से बात करेंगे, क्या मॉडल है, क्या इसके मांग रहे हैं। कौन कर ले एक बार। अपन ना का बनवा। तो आपका नाम? परवीन कुमार, गांव अलीपुर कला। और मॉडल कौन सा आपका ये? 2004। 2004। आपकी डिमांड इसकी? 1,75,000। 1,75,000। वो थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो जाएंगे? हाँ, हो जाएंगे। एक बार अपना फोन नंबर और बोल दे। 99 17 40 43 71। ठीक है, नंबर मिल गया। और इसमें जो है अब इंजन की कंडीशन भी देख लो। पंपर हाइड्रोलिक भी करवाई। पंप हाइड्रोलिक यू काम करवा, और पिछले साल इंजन भी करा था। बिल्कुल सूखा इंजन, कोई लीकेज नहीं। 3 सिलेंडर, आगे बम्पर लगा हुआ, बढ़िया कंडीशन। और लोड की परफॉर्मेंस अभी दिखाएंगे इसकी और भी। कहीं कोई लीकेज नहीं, कोई तेल का टपका नहीं, बिल्कुल फ्रेश इंजन। अगले टायर लगभग होंगे 80%, पिछले होंगे लगभग 50%। क्या साइज है टायर हुआ? 14 के टायर हैं पिछले। 1,75,000। इच्छुक भाई संपर्क करें। फ़ोन नंबर आप पर आ गया। आप परफॉर्मेंस दिखाएंगे। चलो भाई। कितने गजब रोड पे चला रहा। पैसों की दिक्कत बिल्कुल ना लियो, पैसे कम हो जाएंगे जब आप एड्रेस पाओगे। किसी भाई का कम बजट हो, अपना काम करना हो, तो उस हिसाब से बहुत बढ़िया है। 7 फुट रोटावेटर, कोई लोड नहीं, कोई धुआं नहीं। पंप हाइड्रोलिक इस साल करा, इंजन पिछले साल करा गया था। तो किसान भाई नमस्कार, जय जवान जय किसान, जय हिंद। मिलते हैं फिर।